लगता है हैप्पी न्यू ईयर लॉरेंस और अरेबिया जैसी एक लंबी एपिक फिल्म बन रही है. बहुत सारे दिन हो गए, बहुत मेहनत हो रही है, लेकिन साथ साथ मेहनत कर बहुत इन्जॉय कर रहे हैं अपना शाहरुख के साथ में. तो इतना हम लोग इन्जॉय कर रहे हैं. कभी कभी लगता है घर पर जाने को मन होता है, लेकिन घर के बाद जाने को लगता है कि कल सुबह वापस शूटिंग पे आए. इतनी एक्साइटमेंट हैप्पी न्यू ईयर के साथ. फर्स्ट अवार्ड ऑफ द ईयर द स्क्रीन अवार्ड, जैसे कि 10 साल पहले, एग्जैक्टली 10 साल पहले 27 दिसंबर को मेरी फिल्म रिलीज हुई थी मुन्ना भाई MBBS, और 4-5 तारीख में सडनली मैं स्क्रीन अवार्ड में पहुंच गया था. तो माय लाइफ हैड चेंज्ड ऑन दैट डे. थिंग्स आर मोर और लेस द सेम सिंस देन. थैंक यू गॉड फॉर अलाउइंग मी टू पार्ट ऑफ दिस वंडरफुल. सलमान की जो फिल्म होती है हमेशा देयर इज ऑलवेज एक्साइटमेंट इन द पब्लिक, इन द विद चिल्ड्रन, विद ओल्ड पीपल. आई आल्सो गेट एक्साइटेड. मैं ये इंडस्ट्री में एक्टर बनने नहीं आया था, उसके पहले आई वाज अ फैन. तो आज भी मैं इंडस्ट्री का फैन हूँ. सलमान की फिल्म तो हम सब एक्साइट हो गए. Quite excited actually, because and I'm a bit surprised because Lutera has been nominated in the best actress and best costume, but not for best director and not for best film. So I'm a bit. I hope we win, and if I do, I would like to take the award back on behalf of my team. What you can expect from every Salman Khan film, which is a big bang, a bang, and I think it'll be fantastic. I want to wish them all the very best, and I don't think that they can have a better launch. Yes, I have my film releasing on the 31st of Jan. और मेरा म्यूजिक अभी तक रिलीज नहीं किया कंपनी ने, क्योंकि वो चाहते हैं कि मैं शंकर एहसान लॉय से एक क्लॉज साइन करवाऊं जो इलीगल है, और अगर मैं वो नहीं करूंगा वो मेरा म्यूजिक रिलीज नहीं करेंगे. अभी 14 जनवरी में है हम, 31st को मेरी फिल्म रिलीज हो रही है, और कहीं पे भी मेरा म्यूजिक अवेलेबल नहीं है. तो दिस इज सिम्बॉलिक, मैं मेटाफोरिकली इस्तेमाल कर रहा हूँ कि मैं मार खा के आऊँ म्यूजिक कंपनी से. डू नॉट हैव अ प्रोड्यूसर साइन इलीगल क्लॉजेस एंड लेट द आर्टिस्ट ऑल्सो मेक द मोस्ट ऑफ the money that they can from the work that they do. Everybody should get the money that they deserve, you know, and be fair. There's a monopoly in the market. There's nothing you can do in a monopoly. Why do producers don't say anything? Why do producers don't stand up for musicians right now? Because they still... My last resort is a desperate attempt. I'm not one for cheap publicity. I think you know me better than that. I think media knows me better than that. I'm also a peaceful guy. But now, when I'm 2 weeks from release and my album is not available in the market and they're not going to do marketing for me, I have no other option. I have nothing to lose. This is what they don't understand. And all the musicians are backing me. Now I'll wait to see if the fraternity, the filmmakers also back me or not. I have no case. I'm just telling you that my music is not released. Why is it not released? Or abhi kal agar release hogi film aur kuch bika nahi hai, wo to ye kahenge aapki biki nahi sir, thanda tha aapka music. ये जो मुद्दा है, मैं सारे जो म्यूजिशियन में सपोर्ट कर रहे हैं, शंकर एहसान एंड लॉय, विशाल एंड शेखर, अमित त्रिवेदी, सोनू निगम, इतने सारे हैं, उनके साथ बैठ के करूंगा कॉन्फ्रेंस. I think the audience got a lot of entertainment. Not much of me though. Yeah. Yeah, but 2014 definitely is going to be a very good year for me. So yeah, celebrating the year that's gone by with my entire fraternity. I think it's important to be present in all these occasions, to be a part of the business. Been here for 14 years. So yeah, looking forward, and actually we have a little bit of an introduction for my film Preacher today at the awards. So yeah, that's fine. हिस्सा रही हूँ इतने सालों से. आई रियली थिंक दीज आर वेरी क्रेडिबल अवार्ड्स. और परफॉर्म किया है कई बार, अवार्ड मिला है कई बार, और हमेशा अवार्ड्स हमेशा एंटरटेनिंग रहे हैं. सो यू आर लुकिंग फॉरवर्ड टू अ वंडरफुल ईयर.
special films, and I hope it'll be interesting. Like I said, and I also think that all the other nominees are very, very deserving, especially in the jury category. So it's nice. I think Screen has always been the sort of the award season that kicks off the rest of the season. And so I'm looking forward to it. I'm excited about my nominations for all the three films. And I'm performing live, so looking forward to that. First, you make me awkward when you say these things. Secondly, I don't think anyone signs a film thinking that it's going to be a 100 crore film. And if someone is doing that, it's, I think, completely the wrong way of approaching your work. What is important for me is repeat value in a film. If people want to watch a film like Ye Jawani or Chennai Express or Ram Leela, watch it over and over again. I think for me that is the sign of a successful movie. I don't enjoy this number game at all. So when I'm being awarded for my performances, I much appreciate that versus being applauded for a film that only makes the money. Very entertaining on screen, but more importantly, I think he's a wonderful human being, and it's always nice to see him on screen. He always comes up with something fun and exciting, so looking forward to that. I don't know, I think shaadi and all are things that you don't decide, and for me marriage is definitely not something that's dependent on my career. I think for me they're two completely different things, and I would very happily have a career even after getting married. But you don't plan these things, they just happen. She's sitting here, she'll know. आज रात मुझे पॉपुलर कैटेगरी में नॉमिनेट किया गया है गोलियों की रासलीला रामलीला के लिए. आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर द अवार्ड सीजन. रामलीला हैज बीन नॉमिनेटेड टुनाइट फॉर 16 नॉमिनेशंस, द मैक्सिमम ऑफ एनी फिल्म. इट्स अ वेरी वेरी प्राउड थिंग फॉर मी. फर्स्ट अवार्ड्स ऑफ द सीजन, द स्क्रीन अवार्ड्स एंड द फर्स्ट सिग्निफिकेंट अवार्ड्स. आई एम वेरी एक्साइटेड टू बी अ वेरी एक्साइटेड टू बी परफॉर्मिंग एंड आई एम वेरी हैप्पी दैट रामलीला हैज ऑलरेडी स्टार्टेड विनिंग अवार्ड्स. आई थिंक रवि सर, वासिक सर, मैक्सिमा एंड अंजू हैव ऑलरेडी पिक्ड अप अवार्ड्स फॉर रामलीला. इट्स अ वेरी वेरी अमेजिंग फीलिंग. And with two releases, Lutera and Ram Leela, in the same year, to have two films that have garnered such appreciation, I hope both the films do well at the awards as well. यार मैं तो आर्टिस्ट हूँ, मुझे बुलाया जाता है लोगों का मनोरंजन करने. मैं गया, मनोरंजन किया, लोग उन्होंने ताली बजाई, खुश हो गए मुझे देख के, और मुझे मज़ा आया, मैं वापस आ गया. बस मैं इसके आगे पीछे कुछ नहीं. Wearing Harsh Harsh and style statement, matlab I think I've just gone for a Audrey Hepburn kind of look. I always look forward to the Screen Awards क्योंकि बहुत credible awards हैं और इनके nominations बहुत credible और अच्छे होते हैं. And I am particularly fond of the entire thing because I got my first award in my first year in Bombay from them. Everybody's excited to watch a Salman Khan film because there's always going to be a lot of maza in it. Baki bahut aur bhi achhi films aa rahi hain, PK aa rahi hai and Gunde aa rahi hai. So I'm looking forward to a lot of them. बहुत ही स्पेशल शाम है एंड आई एम ग्लैड फर्स्ट अवार्ड डिजर्व द सीजन एंड आई एम वेरी एक्साइटेड टू बी हियर. आई एम वेरी एक्साइटेड टू बी नॉमिनेटेड. सो या वेल आई थिंक नेडिश किया को बहुत ज्यादा अप्रिसिएशन मिली है. एवरीवन इज लविंग इट. सारे रिव्यूज बहुत अच्छे हैं. अभी तो जस्ट टू अर्ली टू आई थिंक टेक एनीथिंग राइट नाउ. I right now I'm like very excited about नेडिश किया. यू नो आई पुट माय ब्लड स्वेट एंड टियर्स इनटू दैट फिल्म. सो या
स्क्रीन अवार्ड्स छोटे होते बचपन में देखते थे, सर्दियों में हम नॉर्थ इंडिया में रहते थे, सर्दियों में रजाई में उड़ के देखते थे मूंगफलियाँ खाते खाते, और आज इसके रेड कार्पेट पर चल रहा हूँ, बहुत मज़ा आ रहा है और बड़ी सारी फोटो खींच रही है, अच्छा लग रहा है, मज़ा आ रहा है। वहाँ पर जो न्यूयॉर्क में प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, एक तो मैं न्यूयॉर्क जा रहा था, मेरा शो था वहाँ पर, तो ऑलरेडी वहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और बाई चांस हुई ऑन द स्पॉट, और उसी दिन ब्लू आइज लॉन्च हुआ तो मैंने वहाँ पे ब्लू आइज के बारे में बोल दिया, और आप बुलाते नहीं मेरे को, आप बुलाओगे तो मैं यहाँ पे। यार टीम मेंबर हो गए तो मसला है सारा, और क्या चक्कर है, मेरे को फ़ोन करो ना, मेरा नंबर लो, सब मेरे को फ़ोन करो यार। तो मैंने अभी एक पीआर कंपनी हायर करी है, क्वान इज हैंडलिंग माय पीआर, क्योंकि मेरे को ये काफ़ी टाइम से शिकायत आ रही थी कि मेरी मीडिया अगर मेरी पीआर से बात करना चाहता है तो मुझसे बात नहीं हो पाती। सो नाउ अभी क्वान कंपनी है जो मेरी पीआर देख रही है सिर्फ, सो उनसे आप कनेक्ट कर सकते हैं, और अब मेरे को लगता है कि अब तो सबसे कनेक्शन हो रहा है सारे मीडिया से, क्योंकि क्वान इज डूइंग अ रियली गुड जॉब फॉर माय पीआर, दे हैंडलिंग माय पीआर। वो डायलॉग्स पढ़ रहा था और फर्स्ट टाइम एक्टिंग कर रहा हूँ, तभी मैं इसी दौरान तकरीबन पूरे 20 दिन बॉम्बे में हूँ, एक छोटा सा नेगेटिव कैमियो है मेरा इस फिल्म के अंदर, और मज़ा आ रहा है, और एक शहर में रहने का मौका मिल रहा ज़्यादा टाइम तक, तो मेरी ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा थी पहले। अगली फिल्म हैदर है, इसमें मेरे 3-4 अलग अलग लुक्स हैं, तो मैंने एक स्केड्यूल शूट किया है, अब अगला स्केड्यूल शूट करूंगा, इज अ लुक मे बी अ लुक फॉर द फिल्म, आई एम जस्ट ग्रोइंग माय बियर्ड, विशाल सर वांट्स मी टू ग्रो अ बियर्ड, ही आल्सो वांट्स मी टू गो बॉल्ड, सो आई विल बी डूइंग दैट आल्सो। विशाल सर मुझे जैसा मैं हूँ वैसा पसंद नहीं करते, लाइक्स टू सी मी डिफरेंट, तो उन्होंने कमीने में भी ऐसा ही किया था मेरे साथ, और इस फिल्म में भी डेफिनेटली विल बी डिफरेंट लुक्स, सो दिस लुक इज वंडरफुल। ऑफ कोर्स आई थिंक स्क्रीन इज अ फैंटास्टिक अवार्ड फंक्शन, इज द फर्स्ट अवार्ड फंक्शन ऑफ द ईयर, तो काफ़ी सारे बटरफ्लाइज और एड्रेनलिन होता है, आई एम परफॉर्मिंग हियर टुनाइट, तो मैं अभी अपनी टीम से ही डिस्कस कर रहा था कि आई मीन यू नो डांसिंग फॉर 10 years, लेकिन जब भी आप लाइव परफॉर्म करते हैं इट फील्स लाइक यू गोइंग ऑन स्टेज फॉर द फर्स्ट टाइम। Nervous but excited because I really like the songs that I'm doing this year. I'm excited to perform them live. There's, you know, songs from R. Rajkumar, songs from Madhav Postan. So yeah, I'm excited and nervous. तीनों फिल्मों ने रिकॉर्ड तोड़े, तो इट्स डिफिकल्ट, बट आई वुड से हैट्स ऑफ द फिल्म इंडस्ट्री, हैट्स ऑफ टू द डायरेक्टर्स एंड द एक्टर्स एंड एवरीबॉडी इज वर्क ऑन द फिल्म, कि मतलब आई डोंट थिंक द इंडस्ट्री हैज एवर सीन सच बिग नंबर्स, सो 2013 इज अ सिग्निफिकेंट एंड इट्स अ माइलस्टोन ईयर फॉर अस। एंड क्या एटमॉस्फेयर में रोज इनके साथ जाता हूँ, पूरी दुनिया को पता है कि ये कौन है, ये मेरी मंगेतर है, आप शायद शहर में नहीं हैं। नहीं सर, आपसे आपने भी कहा ना कि मैं जब करूँगा तो ऐलान करूँगा, तो वही, लेकिन जब करूँगा शादी तब ऐलान करूँगा। आप अभी ऐलान कर दीजिए कि आपकी मंगेतर है। I think it's going to be another cracker of a film. Salman bhai is very close to all of us. We play for his team, Mumbai Heroes, and in fact the CCL is just starting in about 10 days time. But of course, I'm sure it's going to be a fantastic film. Sohil is a very dear friend. So is the entire family. So I wish him well. I hope it's a super duper blockbuster. स्क्रीन अवार्ड्स हमेशा एक बहुत ही बेहतरीन वार्म अप होता है टूवर्स द इंटायर अवार्ड सेरेमनी, जैसे आपने कहा, और मेरे हिसाब से इट सेट्स द बॉल रोलिंग, इट प्रीटी मच गेट्स द प्रेडिक्शंस इन प्लेस फॉर द रेस्ट ऑफ द अवार्ड्स, एंड आफ्टर दैट मोस्ट ऑफ द अवार्ड्स आर प्रीटी मच समथिंग दैट यू कैन प्रेडिक्ट, बट द फन अबाउट स्क्रीन अवार्ड्स इज इट्स लाइट, इट्स कैजुअल, इट्स ऑलवेज इन ग्रेट वेदर, एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज क्योंकि ये पहला अवार्ड शो होता है ऑफ द सीजन, एवरीबडी इज ऑलवेज सेकंड गेसिंग किसको मिलेगा नहीं मिलेगा, एंड दैट्स द एक्साइटिंग पार्ट। Very excited. I've always been a Salman Khan fan, and I always go and watch movies pretty much in the first weekend, whether or not films do well or whether or not critics like it. But I look forward to it. Big Boss ke baad bahut hi bada gap ho gaya. We've been missing him. I'm kind of used to seeing him every week. Thank you very much. I'm wearing a Surili Goyal today, and I don't know. We didn't. I think I just wear whatever is hanging in my cupboard, or if she's taken out something from it. Yeah, and it just happened that it's quite nice.
Hamesha hi special raha hai. I won some of my first award from here and so it's always really really special to come here. Bahut achhi team hai screen ki aur hamesha unko bhi I like to come and encourage them and wish. धन्यवाद। स्टाइल स्टेटमेंट तो वैसे कुछ नहीं है पर्टिकुलरली, जो मूड में हूँ वही पहन रही हूँ मैं। 2014 की शुरुआत हो चुकी है और सबसे पहले अवार्ड्स के अवार्ड आ रहे हैं, सबसे पहली शुरुआत की बहुत ही स्पेशल है। आई थिंक एवरी वन इज़ हैप्पी टू बी हियर। मैं बहुत हैप्पी हूँ, मैं नॉमिनेटेड हूँ डीडे के लिए, तो बहुत ही अच्छा है। द ईयर इज स्टार्टेड वेरी बैक एंड एम शूटिंग गब्बर। बहुत फिल्म बहुत ही अच्छे चल रही हैं एंड दोनों एकदम अलग हैं एक दूसरे से। तो हमेशा मैंने ये ट्राई किया कि मैं जॉनर्स जितना अलग चुन सकूँ वो मेरे लिए अच्छा है। तो आई एम वेरी वेरी हैप्पी टू बी पार्ट ऑफ वेलकम बैक एंड 2013 वॉज रियली नाइस आई थिंक फॉर मी। बहुत दिनों के बाद मैंने हिंदी पिक्चर किया एंड आई बीन एक्सेप्टेड एंड पीपल हैव लाइक बोथ द मूवीज़। तो मैं बहुत ही खुश हूँ एंड वेरी Thank you. It feels great. Every time we do a film and it does well, it feels great. And we're all very happy, very excited. And we'd like to thank everybody, you, the media, and the audiences for liking the film. Yeah, it's a blast. I mean, I think every time we do a film which is about a team and everybody works together, it's always great fun. And we have a wonderful star cast and everybody is like a family, and it's been a blast. I really hope it does very, very well. The film industry needs films to do well. Everybody works very hard, and I hope that every film that releases does very well. हम दोनों के बीच में हैं, मैं अगर आपको बता दूं तो फिर वो शायद खफा हो जाएंगे, लेकिन उनके लिए मैं बहुत खुश हूं और बधाई देना चाहता हूं। खुशी होगी यार मुझे और शायद मेरे सारे फैंस को जिन्होंने काफ़ी सपोर्ट किया है। बट नॉमिनेट होना ही एक बहुत बड़ा ऑनर है। सो आई एम रियली रियली थैंकफुल। आई विश हिम ऑल द बेस्ट यार। बहुत अच्छा लगा सुनकर कि जॉन की शादी हो गई है। आई एम वेरी वेरी हैप्पी फॉर हिम। एंड मैं अपने दोस्त आफ्ताब को बोल रहा था तू भी जल्दी जल्दी शादी कर ले। मेरा एक और दोस्त है आलिम, जो अभी पता चला कि उसने भी शादी कर ली है। तो इट्स नाइस टू बी इन ब्लिसफुल मैरिजेस। Respected these awards and I am excited about my wife who's nominated for today's awards, and I feel that she should be getting it, and my all best wishes to all the others, but personally speaking I feel she should be getting it. She gave a fantastic. I'm not agreeing with it. I just feel that I'm very happy to be nominated, and I'm happy that whatever work one does is appreciated. That's all I'm interested in. ये कहूँगी थैंक यू वेरी मच। और अगर मेरा काम आपको अच्छा लगता है तो इससे बहुत इससे बढ़िया चीज़ कोई हो नहीं सकती एक एक्टर के लिए। जब शायद का वक्त आएगा वो कर लेगा, जिस दिन वो हमें बता देगा कि डैड मॉम टुडे इज माय वेडिंग डे और दिस इज द गर्ल आई वांट टू मैरी, वेल वी बी ग्लैड अबाउट इट। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू।